સોમનાથ યાત્રા દર્શન કરી ધન્યતા અનુભવી હતી ચારધામ અને બાર જ્યોતિર્લિંગ પોતાના શ્વાન સાથે પદયાત્રા કરી રહ્યા છે તારીખ એક નવેમ્બર બે ના રોજ તેઓ બદ્રી વિશાલ ઉત્તરાખંડ થી નીકળી કાશી વિશ્વનાથ બિહાર ગયા વિષ્ણુપાદ મંદિર મહામંગલા ગૌરી જાતિ ઝારખંડ બેજનાથ ઓડિશામાં જગન્નાથ આંધ્રમાં મલ્લિકાર્જુન થઈ તમિલનાડુમાં તિરુપતિ બાલાજી રામેશ્વર મદુરાઈ મીનાક્ષી અમ્મંદિર અને કર્ણાટક થઈને મહારાષ્ટ્રમાં ભીમાશંકર ત્રંબકેશ્વર બુસ્મેશ્વર અને મધ્યપ્રદેશના ઓમકારેશ્વર મહાકાલેશ્વર થઈ ગુજરાત ચોટીલા થઈ ગિરનાર દત્તાત્રેય મંદિર ત્યાંથી સોમનાથ અને ત્યાંથી દ્વારકા નાગેશ્વર અને બદ્રી થઈ કેદારનાથ ખાતે આ યાત્રાનું સમાપન થશે તેમની આ યાત્રાને બે વર્ષ એક મહિના થશે દરરોજ તેઓ પચીસ થી ત્રીસ કિલોમીટર ચાલે છે અને શ્વાન પણ ચાલે છે ઉનાળોને બહુ તાપ હોય તો સવારે સાત થી અગિયાર વાગ્યા સુધી બાકીની યાત્રા સાંજે ચાર પછી પૂરી કરે છે તેઓ મૂળ વ્યવસાય ઓનલાઈન માર્કેટિંગ કરે છે જે યાત્રા દરમિયાન પણ ચાલુ રાખી પોતાનું કર્તવ્ય પણ નિભાવે છે रिपोर्टर कल्पेश देवड़िया गिर सोमनाथ मेरा नाम यत्ती गौड़ है मैं उत्तर प्रदेश नोएडा गौतम बुद्ध नगर का निवासी हूँ मैं पिछले दो साल एक महीने ग्यारह दिन से पैदल यात्रा पर हूँ अपने स्वान बटर के साथ और हम लोग अभी चार धाम बारह जो में से तीन धाम और दस ज्योतिर्लिंग जो है पार कराए हैं आज सोमनाथ के दर्शन होकर ग्यारह हुए हैं इसके बाद एक धाम रह जाएंगे जो गुरुद्वारिकाधीश है उसके बाद नागेश्वर और फिर वापस हम लोग जाएंगे बद्री विशाल तो ये यात्रा चालू हुई थी बद्री विशाल से एक नवंबर 2022 को उसके बाद हम लोग काशी विश्वनाथ यूपी पहुंचे फिर बिहार में गया विष्णुपद मंदिर और महामंगला गौरी फिर वहाँ से हम लोग बैद्यनाथ झारखंड गए फिर उसके बाद हम लोग उड़ीसा पुरी वहाँ से आंद्रा मल्लिकार्जुन तिरुपति बालाजी और तिरुपति बालाजी से हम लोग रामेश्वरम गए तमिलनाडु की तरफ उसके बाद उसके अलावा उसके बाद मीनाक्षी अम्मन टेम्पल मीनाक्षी अम्मा जो मदुरई में है फिर कर्नाटका को तो हम लोगों ने बाईपास किया है रोड से हाईवे हाईवे से और महाराष्ट्र में फिर हम लोगों के भीमा शंकर जो के पड़े उसके बाद त्र्यंबकेश्वर कृष्णेश्वर फिर हम लोग मध्य प्रदेश में आए तो हम लोगों को ओंकारेश्वर और महाकालेश्वर के दर्शन में और फिर हम लोग मध्य से जो है गोदरा वाली साइड से गुजरात में एंटर किए और हम लोग चोटीला वाले रास्ते होते हुए माँ चामुंडा और जूनागढ़ में गिर गिर पर्वत पे गुरुदत्ता महाराज और माँ अम्बा के दर्शन करते हुए हम सोमनाथ तो पहुँचे कल हम लोग पहुँचे थे आ, दस तारीख को और हम लोग दो तीन दिन रुकने के बाद यहाँ से अपनी यात्रा जो है ले जाएँगे द्वारकाधीश नागेश्वर फिर वहाँ से वापस बद्री विशाल तो ये यात्रा है धाम बारह ज्योतिर्लिंग की एक परिक्रमा है जिसको अभी दो साल एक महीना ग्यारह दिन हो चुके हैं और लगभग तीन से चार महीने और लगेंगे जब बद्री विशाल के कपाट खुल जाएंगे तब तक हम लोग जो है वापस पहुँच जाएँगे और ये लगभग जो है पंद्रह हज़ार किलोमीटर की यात्रा है जिसमें करीब साढ़े ग्यारह हज़ार किलोमीटर दिन हो चुके हैं और जो बचा है बचा बुचा उसको तीन से चार महीने लगेंगे